हेलो लवली व्यूवर्स, मेरा नाम है नबील और आप देख रहे हैं मिस्टर नबील यूट्यूब चैनल। आज मैं किसी ऐप का रिव्यू नहीं करने वाला। आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा एक प्रोडक्ट की। टाइटल में आप लोगों ने देख लिया होगा कि मैं किस प्रोडक्ट के बारे में बात करने लगा हूं आज। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो चलिए प्रोडक्ट ओपन करते हैं मिस्टर चाकू के साथ। सबसे पहले मैं आप व्यूअर्स को ये बता दूं कि ये न्यू यूट्यूबर्स के लिए बहुत ही बेस्ट ट्राइपॉड है। ओह, मिस्टर चाकू तो बहुत ज़्यादा ही शार्प निकला। और ये रहा सेलर प्रोडक्ट डिटेल पेज। और ये रहा हमारा प्रोडक्ट जो काफ़ी अच्छा है इस प्राइस रेंज में। दोस्तों, आप लोगों ने ये सुना ही होगा कि जितना गुड़ डालें उतना मीठा होगा। सेम स्टोरी दराज.pk की भी है। आप जितने ज़्यादा पैसे लगाएंगे आपको चीज़ भी उतनी ही अच्छी मिलेगी। लेकिन ये ट्राइपॉड बहुत ही बेस्ट है इस प्राइस रेंज में। और हमें इसके साथ मिलता है एक मोबाइल होल्डर जो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आपको 3-वे एक्सटेंडर भी मिलता है जिससे आप ट्राइपॉड को काफ़ी बड़ा कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको बेसिकली इस नोट को रोटेट करना है और फिर आपका जो माउंट है उसको लॉक करना है। इस माउंट को सिंपली यहाँ अटैच करना है। आप देख सकते हैं कि ये लॉक हो चुका है। इसी तरह आप अपने मोबाइल को भी यहाँ होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मिलता है एंगल चेंजिंग 4-वे। आप एंगल को चेंज भी कर सकते हैं और एंगल को रोटेट भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप इसकी हाइट भी एक्सटेंड कर सकते हैं। और हमें इसमें देखने को मिलता है ये पेन नॉन रिमूवेबल है। तो व्यूवर, जैसे आपने देखी इसकी अनबॉक्सिंग, ये काफ़ी अच्छा ट्राइपॉड है और मैंने इसको ख़रीदा है 650 में दराज.pk से। 650 की प्राइस रेंज में इसमें काफ़ी अच्छी फीचर्स दिए गए हैं, मगर आप इसमें मोबाइल ही होल्ड कर सकते हैं, DSLR होल्ड नहीं कर सकते। मोबाइल फ़ोन के लिए ये ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा है। अगर किसी ने ख़रीदना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट में कम्युनिकेट ज़रूर करना। और अगर अच्छी लगी तो लाइक दबा के कम्युनिकेट करना। और दूसरों की भी केयर करो, इस वीडियो को शेयर करो। एंड सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा। ऐसे ये होगा कि मेरी न्यू लेटेस्ट अपडेट वीडियोस आपको मिलती रहेंगी।